राधे राधे दोस्तों, आज हम खांसी ठीक करने के लिए घरेलू उपचार के बारे में जानेंगे। ये मुलेठी है, खड़ा मुलेठी। ये चूर्ण है, बाज़ार में मिलता है, ये भी खरीद ले सकते हैं। खड़ा मुलेठी 10 ग्राम, गोल मिर्च 10 ग्राम, 30 ग्राम गुड़ ले लेंगे। मुलेठी भून लेंगे और गोल मिर्च को भून लेंगे और उसको पीस लेंगे। गोल मिर्च पीस लेंगे, मुलेठी को पीस लेंगे। इसको पुराने गुड़ जो है उसमें मिला लेंगे। मिला के मटर इतना गोली बना लेंगे। ताज़ा पानी के साथ सेवन करेंगे, खांसी जड़ से ठीक हो जाएगा। ये करके देखा हुआ है, घरेलू उपचार है, करके देखिए, जड़ से ठीक हो जाता है। राधे राधे।